अस्सलामुअलैकुम एंड वेलकम टू शिनवारी हंटर चैनल। हाँ जी, आज फिर निकल रहे हैं शिकार पे अपनी फील्ड्स के तरफ। हाँ जी, ये देख लो पहुंच गया। यहाँ पे आज हम शिकार करेंगे। यहाँ पे स्काईलार्क्स, स्टारलिंग्स, डव्स कम होते हैं मगर स्टारलिंग ज़्यादा होते हैं, फ्लॉक्स में घूमते फिरते हैं। हाँ जी, क्राउज़ ने भी मेरा इस्तकबाल किया क्योंकि ये मुझे जानते हैं यहाँ के क्राउज़। हाँ जी, तो देखते रहिए। साथ ये भी शेयर करता रहूँ, मैंने अपना हंटिंग वाइल्ड लाइफ लाइसेंस भी बनवाया है। ये पहला वाला शॉट है 65 यार्ड्स का, काफ़ी अच्छा शॉट था। अभी आपने टारगेट को देख लिया, मैंने उसको कैसे हिट किया 65 यार्ड्स पे। तो काफ़ी अच्छा शॉट था काफ़ी अच्छा शॉट था और पहले शॉट में ही फर्स्ट हंट। तो चलो उसको रिट्रीव करते हैं। हाँ जी, मिल गई फर्स्ट स्टारलिंग। हाँ जी, इंशाल्लाह और भी मिलेगा। माशाल्लाह, अब उनकी तादाद दे सकते हैं। इसको जस्ट टच करके गुजरी है पैलेट। ये वाली डायरेक्ट डेड ऑन द स्पॉट।
इसको भी काफ़ी ज़ोर से लगी, फिर आहिस्ता आहिस्ता जाकर वो गिर गई आगे फील्ड में। इस कौवे ने मुझे तंग करके रखा था, सारा शिकार इसने भगा दिया, तो मैंने भी इसको मज़ा चखा लिया। हाँ जी। जी, ये हदीस देख लें। ये कौवे के मुतालिक और चील के मुतालिक सब कुछ के बारे में लिखा है। यहाँ पे चील और कौवे को पेस्ट डिक्लेयर किया है, तो इसीलिए इनका भी हंट कर रहे हैं साथ ही साथ।